हैदराबाद में गुज़िश्ता चंद दिनों से जारी शदीद बारिश की वजह से हिमायत सागर के दरवाजे खोलने से मूसा नदी में सैलाब का खतरा बढ़ गया है, जिसके चलते आज ORR एग्जिट नंबर 17 सर्विस रोड को बंद कर दिया गया। वहीं दूसरी जानिब हिफाजती इक़दाम के तौर पर मंगल की सुबह हुक्काम ने मूसारामबाग पुल पर गाड़ियों की आमदरफ्त रोक दी है। पुल के दोनों तरफ पुलिस ने रुकावटें लगा दी है। हुक्काम ने मूसा नदी के आसपास रहने वाले लोगों को मोहतात रहने की हिदायत की है।